हाय फ्रेंड्स। हाय फ्रेंड्स। तो आप लोग कैसे हैं? તમે કેમ કે છો? तो आज लक्ष्मी जी क्या बनाई है, देखिए देखिए क्या बनाई है लक्ष्मी जी, बताएगी। बता। आज कदली और आलू। तो आज केला और आलू का सब्जी बना है दोस्त। तो चलिए आज वीडियो यहीं से शुरू करते हैं। तो वीडियो के साथ साथ लाइक कर दीजिएगा। और चलिए आज इसको बराबर भाग में डिवाइड हो लेते हैं। तो देख सकते हैं बराबर भाग में डिवाइड हो रही है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोग को किस तरह से लगता है इसको टेस्ट करके बताते हैं। केला का सब्जी है और आलू इसमें मिक्स किए हैं। तो किस तरह से लगता है आप लोग को बताते हैं टेस्ट करके। बहुत ही टेस्ट लग रहा है दोस्त खाने के लिए। तो बता देते हैं। बहुत भला लागुची खावा पाए। आप लोग नहीं समझते हैं तो हम बता दे रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है बोल रहे हैं। और ये सब्जी लक्ष्मी जी बनाई है। तो आज तो बहुत ही टेस्ट लग रहा है खाने के लिए।
हम्म? बैठन कहाँ है फिर? बहुत टेस्ट लगा था। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं।